देखो, अगर तुम्हारे पास कोई आया है, तुम्हें कुछ बता रहा है, अपने गम, अपनी तकलीफ, अपने दुख, अपने दर्द, अपने अपनी अपनी मुश्किलात बता रहा है, तो तुम उसके गले की बलगम बन के फंस में जाया करो कि ना अब वो तुम्हें निकालने जोगर है ना निगलने जोगर है। पहले उसको सुन लिया करो, फिर अपने शुरू किया करो। दूसरे के दुख दर्द बताने के बीच में अपने दुख दर्द बताने वाला तो कोई रूल ही नहीं था। ये कौन सा रूल है कि बीच में अपनी बातें शुरू कर दो कि मेरे साथ भी ये हुआ था, हाँ मेरे साथ भी वो हुआ था, तुम्हारे साथ हुआ था तो मेरे साथ ज्यादा हुआ था। पहले सुन तो लो। बलगम की जगह मुलट्ठी का किरदार अदा करो, जो इस तरह चिपके, इस तरह चिमड़े कि जब तक सही ना कर दे तब तक वो ना हिले ना उतरे। पहले अगले को सुकून दो, फिर उसके बाद अपने शुरू कर लो, फिर कोई भी मसला नहीं।